Assalamu alaikum everyone. Welcome to my YouTube channel. This is Dr. Mahmood Siddiqui. I am a consultant homeopathic physician. आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे उसका नाम है स्नोरिंग, जिसे हम खराटे भी कहते हैं। आज हम जानेंगे व्हाट इज स्नोरिंग, इट्स काजेज, इट्स साइन एंड सिम्टम, इट्स प्रिवेंशन एंड इन द एंड होम्योपैथिक ट्रीटमेंट। फ्रेंड्स, जो लोग मेरी वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं और मेरे चैनल पे नए हैं, काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को प्रेस कर दें सो दैट कि अपकमिंग वीडियो की नोटिफिकेशन उन्हें टाइमली मिल सके। सो लेट्स स्टार्ट। नाउ फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं व्हाट इज स्नोरिंग। स्नोरिंग इज ए नाइजी ब्रीदिंग ड्यूरिंग स्लीप। जनरली इट इज ड्यू टू ऑब्स्ट्रक्शन इन अपर एयरवेज। इसको मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ। इसमें क्या होता है कि बेसिकली जो सोते हुए नींद में जो आवाज़ आती है और जो अनवांटेड नॉइज़ होती है, जिसे हम खराटे कहते हैं, ये किसी न किसी ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से होती है और आपकी जो एयरवेज है इसमें कोई ब्लॉकेज हो जाती है, या आपकी जो नॉस्ट्रिल है यानी कि आपके जो नाक है इसके अंदर कोई ना कोई जो है ऑब्स्ट्रक्शन हो जाती है, जिस वजह से ये खराटों की अनवांटेड एक आवाज़ आती है। यस फ्रेंड्स, नाउ वी विल टॉक अबाउट इट्स काजेज ऑफ द स्नोरिंग। स्नोरिंग की क्या क्या इसकी काजें हैं, मैं आपको इसकी लीडिंग काजेज में बता देता हूँ। जो इसकी जो जनरली इसकी जो काजें हैं, सबसे जो पहली इसकी काज है वो है एनलार्ज एडिनाइड्स। अभी इसमें क्या होता है कि हमारा जो नाक है, नाक से लेके गले तक एक नेजोफेरेंक्स जो है वो एक आप समझिए कि एक रास्ता सा होता है। नेजोफेरेंक्स नाक से लेके गले तक, ठीक है। इसके अंदर बहुत छोटे छोटे जो गदूद होते हैं जिसे हम एडिनाइड कहते हैं। तो ये गदूद जब एक लिमिट यानी कि एक साइज से जब बढ़ जाते हैं, अपने नेचुरल साइज से जब वो इंक्रीज कर जाते हैं और वो साइज में बड़े हो जाते हैं, तो वो जो नेजोफेरेंक्स है यानी कि नाक से लेके जो गले तक का जो पैसेज है, इसमें वो एनलार्जमेंट उनकी हो जाती है, जिस वजह से ऑब्स्ट्रक्शन होती है और ब्लॉकेज हो जाती है, जिस वजह से फिर सांस लेने में प्रॉब्लम आता है और स्पेशली रात के टाइम वो जो है वो फिर स्नोरिंग का इशू आना शुरू हो जाता है। दूसरी जो इसकी जो काज है वो एनलार्ज टॉन्सिल्स, यानी कि अगर आपके जो टॉन्सिल्स हैं वो साइज़ में आपके बढ़ गए हैं और उसमें साथ पेन है, स्वेलिंग है, तो वो भी एक स्नोरिंग का बायस बनते हैं। इसके अलावा जिनमें डीएनएस का प्रॉब्लम है, यानी कि डेविएटेड नोज सेप्टम जो है, या डेविएटेड नेजल सेप्टम भी उसे कहते हैं, तो उस वजह से भी जो है वो स्नोरिंग का प्रॉब्लम आ जाता है। इसके अलावा जो आपके जो नाक हैं इसके अंदर बहुत छोटे से गदूद बन जाते हैं, जिसे नेजल पॉलिप्स कहते हैं, वो भी एक मेजर रीज़न है जिस वजह से स्नोरिंग का प्रॉब्लम आता है। इसके अलावा मसल्स इन दी अपर रूफ ऑफ योर माउथ, उसमें क्या होता है जिसे हम सॉफ्ट पैलेट भी कहते हैं, उसके एंड पे एक यूवुला लगा होता है, इनके गोश्त का एक छोटा सा एक लोथड़ा सा जो लटक रहा होता है गले के एंड पे। अगर आपने कभी एग्जामिन किया हो, वो जब प्रोलैप्स कर जाता है, वो जब लटक जाता है, बहुत ज़्यादा रिलैक्स हो जाते हैं उसके मसल्स, और उस वजह से भी जो है स्नोरिंग का प्रॉब्लम आता है। इसके अलावा जो थ्रोट की या आपकी माउथ की जो एनाटॉमी है, जो उसके अंदर कोई मैन्युफैक्चरिंग यानी कि जब बच्चा पैदा होता है उस टाइम ही अगर वो बल्कि हो बहुत ज़्यादा और बहुत ज़्यादा उसमें मैसिव ग्रोथ हो, यानी कि बहुत ज़्यादा गोश्त वगैरह हो साइडों पे, और बल्कि आपकी माउथ कैविटी हो, तो उस वजह से भी फिर स्नोरिंग का प्रॉब्लम आता है। इसमें क्या होता है कि जो जब सोने के लिए रात को बंदा लेटता है तो उसमें फिर क्या होता है कि जो आपका यूवुला है, जो जैसे मैंने बताया कि जो सॉफ्ट पैलेट का जो एंड वाला हिस्सा है उसको हम कहते हैं वो, और जो आपका थ्रोट है और आपकी जो टोंग है, जब बंदा सोता है तो ये जो चीज़ें बहुत ज़्यादा रिलैक्स हो जाती हैं, और जब नॉर्मल स्लीप से जब डीप स्लीप में बंदा जाता है तो उसमें फिर क्या होता है कि ये चीज़ें जो हैं वो रिलैप्स कर जाती हैं, और जो आपका जो एयर वेज है यानी कि एयर पैसेज जो है उसके अंदर ऑब्स्ट्रक्शन का बायस बनती हैं, जिस वजह से जब सांस लेते हैं तो वो जो आपका यूवुला है वो वाइब्रेट करता है, आपकी जो ज़ुबान है उसमें भी थोड़ी सी वाइब्रेशन होती है, और जिस वजह से जो है ये स्नोरिंग का प्रॉब्लम आना शुरू हो जाता है। तो बेसिकली इसमें जो क्या होता है कि आपकी जो ये जो थ्रोट के जो मैंने आपको तीन चीज़ें बताई हैं, यूवुला और आपकी टोंग और आपके जो थ्रोट मसल जो हैं, ये ज़रूरत से ज़्यादा रिलैक्स हो जाते हैं, और जो है एयर पैसेज में वो ऑब्स्ट्रक्शन का बायस बनते हैं, जिस वजह से फिर जो है पेशेंट क्या करता है कि आप सोते वक्त आप मुंह खोल के अक्सर सोते हैं, और क्योंकि सांस लेने में दुश्वारी होती है इस वजह से वो मुंह खोलता है और साथ खराटों की आवाज़ आना शुरू हो जाती है, जिसे हम अनवांटेड नॉइज़ भी कहते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा एंटीबायोटिक लेने की वजह से भी हो जाता है, और नॉर्मली किसी ये एलर्जी की वजह से भी हो जाता है, लेकिन जो मेजर इसकी काजें हैं वो मैंने आपको ऑलरेडी इसकी ब्रीफ कर दी हैं।
इसके अलावा इसकी एक और काज है कि आपका जो सोने का जो स्लीप पोस्चर है वो बहुत मैटर करता है। अगर आपने अपनी बैक नीचे की हुई है और आप सीधा लेटे हुए हैं तो उसमें क्या है कि मैक्सिमम चांसेस हैं कि आप स्नोरिंग का आपको प्रॉब्लम आएगा। तो कोशिश करनी चाहिए कि आप राइट साइड या लेफ्ट साइड किसी एक साइड वाइज आप सोएं, जिस वजह से फिर जो अच्छी पोजीशन होगी, अच्छी पोजीशन में अगर आप सोएंगे तो फिर जो है आपको स्नोरिंग का प्रॉब्लम नहीं आएगा। अगर इसके अलावा अगर आपका जो पिलो है वो अगर हाइटेड है यानी कि बहुत बल्कि पिलो आप यूज़ कर रहे हैं तो वो भी आपकी जो गर्दन है उसके एंगल को वो टेढ़ा कर देता है, उसे एलिवेट कर देता है ज़रूरत से ज़्यादा। उस वजह से भी जो थ्रोट पे स्ट्रेस पड़ता है और जो आपका जो थ्रोट का जो पैसेज है, एयरवेज जो है वो नैरो हो जाते हैं, जिस वजह से फिर ये खराटों का प्रॉब्लम आना शुरू हो जाता है। इसके अलावा जो है एक होता है ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया, तो ये भी एक इसकी काज है। बेसिकली ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया और जो है जो स्नोरिंग है ये आपस में एसोसिएटेड हैं, क्योंकि स्नोरिंग की वजह से ही जो है ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया की जो है सिम्टम आना शुरू हो जाती हैं। स्नोरिंग का एज के साथ भी बहुत ज़्यादा इसका तल्लक है, क्योंकि अगर आप एज में ज़्यादा हैं 40+ हैं तो अब मैक्सिमम चांसेस हैं कि आप में स्नोरिंग का प्रॉब्लम वगैरह होना शुरू हो जाएगा। इसके अलावा अगर आप बहुत ज़्यादा बल्कि हैं या आप बहुत ज़्यादा ओवर वेट हैं और बहुत ज़्यादा आप मोटापे का शिकार हैं तो फिर भी मैक्सिमम चांसेस हैं कि आपको स्नोरिंग का प्रॉब्लम आना शुरू हो जाएगा। इसके अलावा जो है अगर एक्सेसिव आप जो है यूज़ ऑफ अल्कोहल, अगर आप अल्कोहल का बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं या डेड स्मोकर हैं तो वो भी एक सर्टेन रीज़न बन सकती है स्नोरिंग की। तो बेसिकली दीज आर द मेजर काजेज ऑफ द स्नोरिंग। वी विल टॉक अबाउट इट साइन एंड सिम्टम ऑफ द स्नोरिंग। स्नोरिंग की जो लीडिंग सिम्टम है वो आपको मैं बता देता हूँ। इसमें जो सबसे पहली सिम्टम है वो ये है कि एक तो अनवांटेड नॉइज़ आती है सोते वक्त। जब पेशेंट सोता है तो उसमें क्या होता है कि उसे एक अनवांटेड सी वो नॉइज़ जो है वो जिसे हम खराटे कहते हैं वो उसकी प्रोड्यूस होना शुरू हो जाती है और सबसे ज़्यादा उसका जो स्लीपिंग पार्टनर है वो उसका जो है वो डिस्टर्ब होता है और अनवांटेड नॉइज़ की वजह से। दूसरे नंबर पे इसमें क्या है कि ब्रीदिंग पाजेज ड्यूरिंग स्लीप, कि पेशेंट जब वो लेटता है सोने के लिए वो डीप स्लीप में जो ही जाता है उसकी नींद टूट जाती है, वो पाजेज की शक्ल में होती है, यानी कि वो स्मूथ उसको फ्लो में सांस उसको नहीं आता, बीच में अनवांटेड नॉइजेज आएंगी, खराटे आएंगे और उसकी बार बार नींद टूटेगी। दूसरे नंबर पे इसके अलावा क्या है थर्ड नंबर पे कि रेस्टलेस स्लीप, यानी कि जो पेशेंट है वो बार बार अपनी पोजीशन भी चेंज करेगा, साइडें चेंज करेगा और मतलब अनईजी फील करेगा, खुद को कंफर्टेबल जोन में फील नहीं करेगा और उसकी जो नींद है वो भी बार बार डिस्टर्ब होगी। इसके अलावा ये है कि जो है सुबह के टाइम पे उसमें ये है कि ऑफिस अगर गया या अपना घर में कोई काम कर रहा है या कहीं भी वो जो भी इसका बिजनेस, उसमें लैक ऑफ कंसंट्रेशन कि उसकी चूँकि रात को नींद नहीं पूरी हुई होगी, बार बार नींद टूटती है, तो एक तो जमाइयाँ बहुत ज़्यादा आती हैं जिससे उसकी जो फोकस करने में और कंसंट्रेशन करने में प्रॉब्लम आता है। तो बेसिकली दीज आर द मेजर साइन एंड सिम्टम ऑफ द स्नोरिंग। अभी हम कुछ प्रिवेंशन पे बात कर लेते हैं कि स्नोरिंग की क्या क्या प्रिवेंशन हो सकती हैं। इसकी मैं कुछ आपको लीडिंग पॉइंट्स बता देता हूँ। सबसे पहला तो ये है कि अगर आप बहुत ज़्यादा ओबेज हैं या आप ओवर वेट हैं तो अपना वेट को रिड्यूस करें, ताकि आप में जो एक्सेसिव मास है या आप में जो एक्स्ट्रा जो चर्बी चढ़ी हुई है वो थोड़ी सी कम हो और आपके जो है जहाँ जहाँ भी चर्बी है वो सारी वो मेल्ट होती है और बंदा रिलैक्स फील करता है। और लाइट इन वेट होने की वजह से आपको आपकी जो जहाँ जहाँ पे ऑब्स्ट्रक्शन है वो भी जो एक्सेसिव फैट कलेक्शन हुई हुई है वो भी ख़त्म होना शुरू हो जाती है। अपना वेट को रिड्यूस करें, एक्सरसाइज करें और इसके अलावा जंक फूड को आप बिल्कुल छोड़ दें और ऐसी चीज़ें आपने आयली और चिकनाई वाली चीज़ें यूज़ नहीं करनी जो आपके मोटापे का बायस बने और आपके जो है वो चर्बी की प्रोडक्शन को इंक्रीज़ करें। तो एक इस चीज़ का आपने ख्याल करना है। दूसरे नंबर पे ये है कि आप अगर अल्कोहल यूज़ करते हैं बहुत ज़्यादा एक्सेसिव अल्कोहल, उसको आप क्विट कर दें। अगर आप स्मोकर हैं तो स्मोकिंग को ख़त्म कर दें, ये चीज़ें हेल्पफुल नहीं है। तीसरे नंबर पे है जो आपका जो पिलो है ये दरमियाने साइज़ का होना चाहिए, बहुत ज़्यादा हाइटेड पिलो नहीं होना चाहिए जो आपकी नेक को ऊपर उठा के रखे, एलिवेट करे बहुत ज़्यादा। और इसके अलावा जो आपका जो पिलो है बहुत ज़्यादा थिन भी नहीं होना चाहिए, इनके पतला भी नहीं होना चाहिए, दरमियाने साइज़ का अपने पिलो यूज़ करना है अकॉर्डिंग टू योर नेक पोजीशन, ताकि वो आपकी जो है एंगल है वो डिस्टर्ब ना हो। इसके अलावा क्या है गेट ट्रीटमेंट ऑफ योर नेजल इश्यूज़, यानी कि अगर आपके नाक के जो नेजल इश्यूज़ हैं उसमें फॉर एग्जांपल एडिनॉइड इन्लार्जमेंट हुई है या नेजल पॉलिप्स का है या आपके जो है गले के जो टॉन्सिल्स है वो इनलार्ज हैं तो उनकी आप ट्रीटमेंट करवाएं, क्योंकि वो ट्रीटमेंट करवाएंगे तो वो फिर आपका जो है स्नोरिंग का प्रॉब्लम वो जो है रिजॉल्व होना शुरू हो जाएगा। इसके अलावा करेक्ट योर स्लीपिंग पोस्चर, यानी कि सोने में ये है कि आपकी पोजीशन जो है बहुत ज़्यादा मैटर करती है। आपने अपनी बैक नीचे करके स्ट्रेट आपने नहीं लेटना, अपने राइट साइड पे या लेफ्ट साइड पे किसी एक तरफ आपने
सोना है उससे आपका जो है वो सांस लेने में दुश्वारी नहीं होगी और आप कंफर्टेबल फील करेंगे। तो आई होप कि आपको ये प्रिवेंशन टिप्स पसंद आई होंगी, आप इस पे अमल कीजिएगा और इंशाल्लाह ताला आपको स्नोरिंग में बहुत ज़्यादा ये हेल्पफुल होंगी। और लेट्स टॉक अबाउट द मेडिकल ट्रीटमेंट। एज़ फार एज़ द एलोपैथी इज़ कंसर्न, एलोपैथिक में थ्रू मेडिसिन भी इसकी ट्रीटमेंट अवेलेबल है, लेकिन वो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है। बट ये है कि अगर ENT स्पेशलिस्ट जो है वो अगर आपका जो है थ्रोट की जो है वो नोज़ की जो है प्रॉपर वो एग्जामिनेशन कर लेता है और उसके बाद वो अगर केस ज़्यादा बिगड़ा हुआ है तो वो फिर सर्जिकल ट्रीटमेंट इसकी रिकमेंड करता है, चाहे वो नेज़ल पॉलिप्स हैं या एडिनाइट का इशू है आपका, या आपकी जो इनलार्ज टॉन्सिल्स हैं वो उसकी सर्जिकल ट्रीटमेंट करके, या आपकी जो है सॉफ्ट जो पैलेट है वो उसमें बहुत ज़्यादा वो बल्की है या उसमें मैसिव ग्रोथ है तो उसको वो सर्जिकल ट्रीटमेंट के थ्रू वो ठीक करते हैं, उससे भी स्नोरिंग का काफ़ी फ़र्क पड़ जाता है। बट एनीवे, as far as the homeopathy is concerned, in homeopathy there are numerous homeopathic medicine which are very effective and being used for the treatment of snoring issues. डिपेंड करता है पेशेंट की साइन एंड सिम्टम पे, उसकी क्लिनिकल हिस्ट्री लेके, उसकी मोडेलिटीज़ को देख के उसके अकॉर्डिंगली जो है मेडिसिन प्रिस्क्राइब की जाती है। बट हेयर आई विल हाईलाइट 2 होम्योपैथिक मेडिसिन विच आर वेरी इफेक्टिव फॉर द ट्रीटमेंट ऑफ स्नोरिंग। डिपेंड करता है कि पेशेंट उसको कितना वो रेगुलर लेता है और किस तरह वो यूज़ करता है। इसकी में जो सबसे पहली जो इसकी मेडिसिन है उसका नाम है हाइड्रास्टस 200। हाइड्रास्टस जो है ये डाइल्यूशन फॉर्म में है, ये 200 CH पोटेंसी में आपने बाई कर लेनी है और इसकी मैं आपको डोजेज बता देता हूँ। 2 ड्रॉप्स आपने इससे मॉर्निंग लेने हैं और 2 ड्रॉप्स आपने इवनिंग लेने हैं। ये 5 ml वाटर में ऐड करके भी ले सकते हैं और डायरेक्टली ऑन टंग भी ले सकते हैं। इट इज़ वन ऑफ द बेस्ट मेडिसिन फॉर स्नोरिंग इशू। और जो इसके अलावा नाक की जो DNS का प्रॉब्लम है या ऑब्स्ट्रक्टिव है तो उसमें भी ये जो हाइड्रास्टस मेडिसिन है ये बड़े जो इश्यूज़ को रिजॉल्व करती है। थ्रोट के अंदर अगर कोई बल्कि थ्रोट है उसमें कोई रुकावट है या कोई म्यूकस प्रोड्यूस हो रहा है उसमें ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। इसके अलावा जो दूसरी मेडिसिन है उसका नाम है लेमना माइनर। लेमना माइनर मेडिसिन बेसिकली ये नॉस्ट्रिल में जो है नेजल ब्लॉकेज हो, अगर वहाँ पे पॉलिप्स बना है या एडिनाइट इन्लार्जमेंट है उस वजह से आपको स्नोरिंग का प्रॉब्लम आ रहा है तो उसमें भी बड़ी ये हेल्पफुल होती है और इससे भी काफ़ी फ़र्क पड़ता है। तो आपने लेमना माइनर 30 CH पोटेंसी में ले लेनी है। इसके 5 ड्रॉप्स आपने इसके आपने TDS लेने हैं इन 5 ml वाटर में ऐड करके। इट इज़ आल्सो वन ऑफ द बेस्ट मेडिसिन फॉर द ट्रीटमेंट ऑफ स्नोरिंग। इसके अलावा जो है वो सिम्टम वाइज मेडिसिन दी जाती है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर एक बंदा बहुत ज़्यादा ओवरवेट है, बहुत ज़्यादा बल्की है तो उसके लिए हम कैलकेरिया कार्ब जो है 200 पोटेंसी ये भी इसकी हम यूज़ करवाते हैं, ये भी बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। एनीवे ये आपको मैंने मेडिसिन बताई। इसके अलावा बहुत सारी और भी मेडिसिन है, इसलिए नहीं बताता कि पेशेंट जो है वो फिर सेल्फ मेडिकेशन जो है वो स्टार्ट कर देता है। तो इन ऑर्डर टू अवॉइड द सेल्फ मेडिकेशन इसलिए फिर मैं लिमिटेड मेडिसिन जो है वो बताता हूँ। एनीवे आप मेरी मेडिसिन ये लेके स्टार्ट कर दें। इसके अलावा फिर आपके जो नियर बाई डॉक्टर हैं उसको आप विज़िट करें, उसे आप अपनी साइन एंड सिम्टम बताएं, उसके अकॉर्डिंगली जो वो मेडिसिन बताएगा वो आप यूज़ करें। अगर आप मुझसे ट्रीटमेंट करवाना चाह रहे हैं, मुझसे टेलीफोनिक कंसल्टेशन करना चाह रहे हैं या ऑनलाइन कंसल्टेशन करना चाह रहे हैं तो स्क्रीन पे मेरा नाम और नंबर आ रहा है, आप मुझसे रब्ता भी कर सकते हैं और मुझसे टेलीफोनिक कंसल्टेशन भी कर सकते हैं। इंशाल्लाह ताला आपका प्रॉब्लम जो है वो रिजॉल्व हो जाएगा। आई होप कि आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी। मिलेंगे किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। टिल देन अल्लाह हाफिज़।